टू स्टॉक ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। देखिए स्विच ऑन है, वायर खुला हुआ है, देख सकते हैं। स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है, कार्बोरेटर में पेट्रोल आ रहा है, रिंग पिस्टन सही है, फिर भी मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। स्टार्ट करने के लिए स्टार्टर खींचने पर स्टार्ट का मोमेंट नहीं बना रहा है। ये किस कंपनी का ब्रश कटर का इंजन है तो देखिए ध्यान से, यह है किसान क्राफ्ट का टू स्टॉक ब्रश कटर मशीन का इंजन। देख सकते हैं KKBC 555। ऐसे में क्लच लगाकर स्टार्ट ना करें। देखिए क्लच खुला हुआ है, क्लच को ओपन करके ही मशीन को स्टार्ट करें। क्लच असेंबली नहीं लगा हुआ है तो आप क्लच को खोलकर रख लीजिए, उसके बाद मशीन को स्टार्ट कीजिएगा। प्राइम बल्ब में पेट्रोल आ रहा है, देखिए देख पा रहे हैं आप। प्राइम बल्ब को प्रेस करने पर प्राइम बल्ब में पेट्रोल आ रहा है। चौक लीवर को ऊपर करेंगे हम, मशीन अभी चौक में है। चौक में हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। चौक में भी ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। इसके लिए हम ओपन करेंगे स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग को खोलकर चेक करेंगे। जब आप न्यू ब्रश कटर मशीन खरीदते हैं तो आपको साथ में मिलता है प्लग रेंज। यह प्लग रेंज की मदद से आप स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालिए। देखिए यह है स्पार्क प्लग, देख सकते हैं स्पार्क प्लग में पेट्रोल आ रहा है बट मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। एक बार हम ऊपर से पेट्रोल डालेंगे। ये देखिए यह है पेट्रोल पिस्टन में हम डालेंगे। स्पार्क प्लग लगाकर मशीन को स्टार्ट करेंगे। इस तरह से हम पेट्रोल डालेंगे पिस्टन में, सिलेंडर के अंदर। आपको लगता है आपके मशीन का स्पार्क प्लग बिल्कुल सही है, कार्बोरेटर बिल्कुल सही है, फ्यूल पाइप फ्यूल फिल्टर बिल्कुल सही है, तो आपको चेक करना चाहिए रिंग पिस्टन और सिलेंडर। इस तरह से स्टार्ट ना होने पर हम चेक करेंगे। साइलेंसर को ओपन करके चेक करेंगे रिंग पिस्टन और सिलेंडर। पिस्टन या सिलेंडर डैमेज होने पर या रिंग टूट जाने पर ऐसा होता है, मशीन स्टार्ट नहीं होता है। रिंग पिस्टन और सिलेंडर चेक करना बहुत ज़रूरी है स्टार्ट ना होने पर। चलिए एक बार हम बिना साइलेंसर का स्टार्ट करने का कोशिश करते हैं। साइलेंसर को ओपन करने पर मशीन स्टार्ट क्यों हो गया? चलिए फिर साइलेंसर चेक करते हैं, साइलेंसर में क्या प्रॉब्लम है। बिना साइलेंसर का मशीन स्टार्ट हो गया। तो देख सकते हैं साइलेंसर इधर से बिल्कुल क्लीन लग रहा है, देखिए बिल्कुल क्लीन है। आइए दूसरे साइड से, ये देखिए, देख पा रहे हैं आप। साइलेंसर को आप ध्यान से देखिए, ये देखिए यहाँ पर ब्लॉकेज है, देख सकते हैं मिट्टी लगा हुआ है अंदर में, मिट्टी से ब्लॉक हो गया है साइलेंसर, ये देखिए। आइए एलेंकी की मदद से हम इसे साफ़ करेंगे। देखिए यहाँ पर मिट्टी लगा हुआ है, साइलेंसर बिल्कुल ब्लॉक हो गया है, इसलिए मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा था। साइलेंसर बिल्कुल ब्लॉक हो गया था। साइलेंसर इस तरह से क्लीन होना चाहिए, हॉल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। जो भी डस्ट है, मिट्टी है, इसे हम बाहर निकालेंगे। साइलेंसर बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। तार ब्रश लेकर हम साइलेंसर को क्लीन करेंगे, साफ़ करेंगे। मिट्टी से साइलेंसर ब्लॉक हो गया था, इसके वजह से मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा था। अभी मैं साइलेंसर को फिट करूंगा और एक बार मशीन को स्टार्ट करके आपको दिखाऊंगा। यह टू स्टॉक ब्रश कटर मशीन का रिंग पिस्टन और सिलेंडर किस तरह से चेक करना है, कैसे चेक करना है, इस पर हमने बहुत सारा वीडियो बनाया है। मैंने हर मशीन का अलग अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट चेक करें। प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा टू स्टॉक ब्रश कटर मशीन रिपेयरिंग, 4 स्टॉक ब्रश कटर, लकड़ी काटने वाला चैन सॉ, फॉगिंग मशीन, पावर टीलर,